अच्छा शिरानी, एक बात बता। यू आर सो ब्यूटीफुल। कभी तुमने किसी से प्यार नहीं किया? भूल गई। यू नो शिरानी, तुम्हें और तुम्हारी बहन अनु में कितना फर्क है। यू आर दिस सिंपल, स्वीट, कंजर्वेटिव गर्ल एंड शी इज दिस मॉडर्न, आउटगोइंग, यू नो, कैर अ डैम एटीट्यूड वुमन। छोटे से किस के चक्कर में तुमने मुझे 2 बातें सुना दी। और तुम्हारी बहन है कि बंबई से अपने बॉयफ्रेंड को बुलाकर अपने कमरे में रखी हुई है। God knows what they're doing there. You have a dirty mind. वो लोग अपने अलग-अलग रूम में सो रहे होंगे। That's it, कुणाल। हाँ पापा, I promise I'm telling you, एक कमरे में सो रहे होंगे। नहीं, बैठ के बातें कर रहे होंगे। No, I don't believe that. I'm telling you, कुछ न कुछ कर रहे होंगे। कौन है? मुझे नींद नहीं आ रही। सुनोगे? मुझे नींद नहीं आ रही। अगर तुम्हें नहीं आ रही है तो मेरी क्यों उड़ा रही हो? मुझे डैनी के बारे में कुछ जरूरी बात करनी है। सुबह करेंगे। नहीं, अभी करेंगे। तुम्हें बाकी के पैसे चाहिए कि नहीं? अरे सुबह क्यों करेंगे? मैंने कहा कि सुबह तक करेंगे। I thought so. अरे रात बाकी है, बात बाकी है, मेरी बारात आनी बाकी है। Shut up, please. अच्छा शुरू करते हैं। हाँ। डैनी का जन्म कहाँ हुआ? उसका बचपन कैसे गुजरा था? Keep quiet. हमें बहुत जरूरी बातें करनी है। तुम्हें डैनी से मिलकर कैसा लगा? क्या तुमने उसकी आंखों में कुछ देखा? क्या उसका भी दिल धड़का? You think he still loves me? बोलो ना अमन। नाक से नहीं, मुंह से बोलो। Oh God, Aman, you're such a jerk. Can you please stop? I hate snoring. I hate snoring. Fine, fine. मैं अपने कमरे में जा रही हूं, लेकिन इस साउंड सिस्टम के साथ नहीं सो सकती। ये स्पीकर्स ऑफ करो, करो ऑफ। ओके, अगर तुम ये खर्राटे लेना बंद करोगे तो मैं तुम्हें एक्स्ट्रा पैसे दूंगी। अरे वाह, आज तक तो सुना था कि पैसों से लोगों का मुंह बंद होता है, यहां तो नाक भी बंद हो गई। चक। स्टॉप इट अमन। फाइन फाइन, तेरे पैसे भी वापस ले लूंगी और इस बार तुम्हें इकोनॉमी क्लास वापस भेजूंगी। For more entertainment, log on and subscribe to www.youtube.com/venusmovies.